तो हेलो फ्रेंड, आज इस वीडियो में जानेंगे कि फनी इफेक्ट कहां से डाउनलोड करते हैं और कैसे डाउनलोड करते हैं, वो भी बिना कॉपीराइट के। तो जैसा कि देख सकते हैं, हम आपको कुछ सुना देते हैं थोड़ा बहुत। हम आ जाते हैं अपने गैलरी में। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं गाइस, इसी तरह का इफेक्ट और इसी तरह का वीडियो जैसा कि फ्रेंड आप सुन सकते हैं। ये तो कुछ भी नहीं है फ्रेंड, आप इससे भी ज्यादा जैसा चाहे वैसा इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी बिना कॉपीराइट के। आप किसी भी वीडियो पर अगर आप यूट्यूब चैनल चलाते हैं या कोई भी, उससे आप चाहेंगे तो आपका कॉपीराइट नहीं आएगा। और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल पे सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें। तो गाइस चलते हैं गूगल ब्राउज़र पर और आपको बताते हैं कि आप इस तरह का इफेक्ट और इससे भी बढ़िया इफेक्ट कैसे डाउनलोड करेंगे और बिना कॉपीराइट। तो अपने गूगल ब्राउज़र में आ जाएंगे। जैसा कि हम अपने गूगल में आ गए हैं, यहाँ पर सर्च पर क्लिक करेंगे, यहाँ लिखेंगे माई स्टैंड, जैसा कि आप देख सकते हैं। उसके बाद माई स्टैंड पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आपको यहाँ पर जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड, आपको सुना देते हैं। What a good boy. Lizard. ये तो कुछ भी नहीं फ्रेंड, यहाँ पर आपको 3 डॉट मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको देखिए म्यूजिक, मूवी, प्रैंक, वायरल, टिकटॉक, व्हाट्सएप, गेम्स, जैसा आप चाहे वैसा इफेक्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी बिना कॉपीराइट के। तो हम यहाँ पर जो है गेम्स पे क्लिक करते हैं। मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। जैसा देख सकते हैं What a dog do? आप कहीं फ्रेंड चली जाइए, अस्थायी जगह पर बैठकर खोजेंगे। इसमें आपको बहुत बढ़िया इफेक्ट मिल जाएगा जो अपने वीडियो में आप यूज कर सकते हैं। और फ्रेंड, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दें और वीडियो पे एक लाइक जरूर करिए। और कोई भी कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, आपका भाई रिप्लाई देगा तुरंत। और फ्रेंड, उसके बाद हमें डाउनलोड कैसे करना वो मैं आपको बता देता हूँ। इसके बाद ये तो हो गया, आप जैसा भी जिस कैटेगरी चाहते हैं इफेक्ट, ये आपको बता दिए। उसके बाद तो फ्रेंड, यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए MP3 दिख रहा होगा, डाउनलोड MP3। तो जैसे ही आप फ्रेंड इस पे क्लिक करेंगे, आपका जो है डाउनलोड होकर गैलरी में चला जाएगा, जैसा कि देख सकते हैं। तो आशा करते हैं फ्रेंड आपको जो वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी होगी तो वीडियो पर लाइक कर दें फ्रेंड, और चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।